everyone, welcome back to another episode of Riyadh season which is going on in my channel. और इस वक्त जनाब हम पहुंचे हैं IKEA आने के लिए ना मेरी बच्ची एक्साइटेड है पाकिस्तान से और माँ ऑब्वियसली बिकॉज शी हैज़ दिस ऑब्सेशन विद IKEA. उसको पता नहीं IKEA से कौन सारी चीज़ें चाहिए, यूट्यूब पर देखते कि शी हैज़ दिस ऑब्सेशन. तो जनाब हम आपको दिखाते हैं कि IKEA का जो सऊदीया का IKEA है वो कैसा है और मेरी बच्ची ने यहाँ से क्या लेना है. समाप कम हियर. टेल मी IKEA क्यों आई हो तुम? Because I wanted to get this special pegboard that you place on your desk and it like organizes the stuff. Alright, and why do you want it from IKEA, by the way? Because it's the only place that sells it. Who told you that it's the only place? There are a lot of places that sells the pegboards. No, I did some research. She did some research. She wants that pegboard from IKEA and she doesn't want it from anywhere else. So हम आपको दिखाते हैं जनाब. And she was like really obsessed with the home furnitures and all such things. So let's go inside and she was like telling me, मामा हम अपना घर बना रहे हैं तो उसके लिए इंस्पिरेशन आपको यहाँ से मिल सकती है. So yes, we are going inside and really get the inspiration and let's see what we are gonna do. और हमारे लेफ्ट पे जो है ना वो पहले आउटडोर सिटिंग स्पेस था. उसके बाद ये जहाँ पे इस वक्त मैं मौजूद हूँ यहाँ पर इतने क्यूट होम डेकोर आइटम्स हैं. सो दे आर लाइक वेरी क्यूट और ये वो सारी चीज़ें हैं जो आपको यूट्यूब वीडियोज़ में नज़र आती हैं. दैट वाज लाइक माई डॉटर वाज क्रेजी अबाउट. सो जनाब ये सारा कुछ उसने देखना था. देयर वर कैंडल स्टैंड्स, देयर वर लैम्प्स एंड सोफाज एंड bottles and plates and mugs, a lot of things. जी ये हैं वो फ्रोजन ब्लैंकेट्स जो हमें YouTube की हर वीडियो में नज़र आते हैं. मुझे लाइक हर होम डेकोर की वीडियो में आपको ये वाले फ्रोजन ब्लैंकेट्स नजर आएंगे जो मैंने अभी देखे हैं. दे आर एक्चुअली ब्यूटीफुल भाई. बट एक चीज़ दैट IKEA इज एक्सपेंसिव. IKEA ऑफ Saudia is expensive. IKEA of other places is not expensive, but here in Saudi, IKEA is way too expensive. That's what I feel. अच्छा जी, द गुड थिंग अबाउट IKEA इज़ यहाँ की जो आपको चीज़ें हैं ना, सोफ़े हैं या कोई भी और चीज़ें हैं, डाइनिंग टेबल्स हैं, बेड्स हैं, दे आर वेरी कॉम्पैक्ट. ये एक बड़ी मज़े की चीज़ है. दे आर वेरी कॉम्पैक्ट. छोटे स्पेसेस के लिए दे आर वेरी गुड. आई जस्ट लाइक इट. यूट्यूब की होम डेकोर वीडियोस में अगर आपको सबसे ज़्यादा कोई चीज़ नज़र आएगी तो वो ये प्लांटर्स नज़र आएंगे जो कि यहाँ पर हैं. दीज प्लांट्स आर सो ब्यूटीफुल. दीज प्लांटर्स आर अमेजिंगली ब्यूटीफुल. अमेजिंग. वो जगह है जहाँ पे आके ना मेरी जान जाती है. बिकॉज हियर दीज आर ऑल ब्यूटीफुल लैंटर्न्स. बहुत खूबसूरत हैं. अच्छा लैंटर्न्स की प्राइसेस ना यहाँ पर कम है और आई बिलीव पाकिस्तान से ना कंपैरेटिवली यहाँ पे लैंटर्न्स की प्राइसेस कम है. एंड दे आर ब्यूटीफुल.
these razors, oh my god. ये मेरा ना, या तो ये मेरी जेब खाली कराएंगे या मेरा दिल खराब कराएंगे, कुछ हो रहा है यहाँ पे. They are beautiful, beautiful, beautiful. Just look at them. और ये जो यहाँ पे यूकलिप्टस फ्लावर्स पड़े हैं, उफ अल्लाह. ये है मेरे पीछे IKEA का फ्रेम्स सेक्शन, और ये फ्रेम्स भी आपको हर जगह दिखते हैं. एंड हियर एट माई बैक आर द वॉल क्लॉक्स. भाई बहुत वैरायटी है, बहुत मज़े की है, और लकी हैं वो लोग भाई जिनके मुल्क में IKEA है और सस्ता IKEA है. अच्छा जी, ये वो जूट रग्स हैं जो आपको हर होम डेकोर की वीडियो में नीचे पीछे नज़र आते हैं. एंड दे लुक लवली. इस वक्त हम हैं लाइट फिक्सचर्स, शैंडलियर्स, हैंगिंग लाइट्स वाले सेक्शन में. एंड दे आर अमेजिंग, बहुत खूबसूरत हैं. और ये जो केन वाली लाइट्स हैं ना, उफ, इनको तो आप आउटडोर स्पेस में यूज़ करें एंड दे विल लुक ब्यूटीफुल. पाकिस्तान में ढूंढेंगे इसका एक सस्ता वर्जन, बट अच्छा जी, पूरे वॉशरूम्स ना यहाँ पे डिज़ाइन हुए पड़े हैं, पूरे लाइक एवरीथिंग. अगर आपने कैबिनेट, वैनिटीज़ कुछ लेना है ना, तो आपको बनी बनाई वैनिटीज़ विद मतलब एवरीथिंग इज़ फिक्स्ड, वो सब कुछ मिल जाएगा. एंड दे आर ब्यूटीफुल. और मुझे पता है हमने पाकिस्तान में कितनी ख्वारी काटी है. वैनिटी की अलग शेल्फ बन रही है, नीचे वैनिटी का फिक्सचर अलग से आ रहा है, ऊपर वॉश बेसिन अलग से आ रहा है. वो एक इतनी बड़ी फटीक थी ना ज़िंदगी में. और ये आई जस्ट लव दिस होल थिंग कि आपको हर चीज़ ना लाइक अंडर वन रूफ मिल रही है. दिस इज़ कूल, वेरी कूल. Right now we are upstairs, और ऊपर जो है वो पूरा शोरूम है IKEA का, where there is a whole display of bed, side tables, kitchen, everything, you know, dining room, dressing room, everything. अच्छा जी, मेरी जिस बच्ची को सबसे ज़्यादा शौक है ना IKEA आने का, वो अब थक भी गई है और क्रैंकी भी हो रही है और उसे भूख भी लग रही है. सो द गुड पार्ट इज़ दे हैव अ कैफ़े ओवर हियर. एक कैफ़े भी है. सो लेट्स गो देयर, लेट्स सी हम वहाँ पे क्या देखते हैं. बट आई जस्ट लव दिस होल वाइब, जहाँ पर ये सारा सेट इन्होंने किया हुआ था ना, जहाँ पे इन्होंने किचन, ड्राइंग रूम्स, डाइनिंग रूम्स, हर तरह का एक एरिया बनाया हुआ था फॉर द डिस्प्ले. जो डिस्प्ले एरिया था दैट इज़ ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल. आई जस्ट टोटली लव द वाइब. बहुत सारी इंस्पिरेशंस आपको मिल सकती हैं यहाँ पर आके अपने घर के लिए. एंड यू कैन जस्ट यू नो स्टाइल योर ओन हाउस. एंड स्पेशली अगर आपका घर हमारी तरह इन द मिडल ऑफ यू नो बिल्डिंग है, तो फिर तो बेस्ट सीन है ना कि आप इंस्पिरेशन ले सकते हैं.
people, our IKEA tour has come to an end. और आई होप आप लोगों ने ये टूर एंजॉय किया होगा जैसा कि हमने किया है. और लोग IKEA से शॉपिंग करके निकलते हैं और आई फील इज सऊदीया का IKEA इज़ वे टू एक्सपेंसिव. आई डोंट नो अब अमेरिका में या कहीं और UK में वहाँ पे क्या रेट्स हैं, बट आई फील वी ऑल फील कि ये वाला IKEA इज़ क्वाइट एक्सपेंसिव, बट वी एंजॉयड अ लॉट द होल वाइब. And the other thing is, I hope you enjoyed the video. And if you enjoyed the video, don't forget to like and subscribe. And give the thumbs up. Bye bye.